एवरीवन, वंस अगेन वेलकम बैक यू ऑल टू माय न्यू व्लॉग। आई प्रे आप सभी हैप्पी हेल्दी एंड पीसफुल होगे। तो स्वागत है आप सभी का कृतिदा नवरस के साथ। आज का जो व्लॉग है ना दोस्तों, साइलेंट होने वाला है। मैं एक वर्ड नहीं बोलूँगी अभी से लेके एंड तक। तो चलिए अपना व्लॉग और अपना दिन स्टार्ट करते हैं।